हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू माय चैनल वंस अगेन। सो आज का जो ब्लॉग है ये भी एक और हमारी एक और दूसरी ट्रिप के ऊपर है। आज हम एक और दूसरी ट्रिप में जा रहे हैं। तो इस बार जो ट्रिप है हम कहीं घूमने नहीं जा रहे हैं। हम बस अपनी काम से थोड़ा शहर से बाहर जा रहे हैं और आने तक काफ़ी रात हो जाएगा। यहाँ पर मेरी कार का फुल सर्विसिंग भी बस रिसेंटली डन हुआ है। मैं आपको थोड़ा मेरी कार दिखाना चाहूँगा। आप देख सकते कि मेरी कार कंप्लीट साफ़ सुथरा है। इसकी सर्विसिंग करवा है तकरीबन 2 दिन हुआ है। आप देख सकते कि व्हील्स वगैरह सब कुछ एकदम ब्रांड न्यू लग रहा है। फुल सर्विसिंग हुआ है, मारुति सुजुकी में ही किया गया है। कंप्लीट इंजन सेटअप भी हुआ है और अब मेरी कार एकदम ब्रांड न्यू हो गया है, आपको देख सकते हैं। तो ये साइड से कुछ चीज़ें टूटा हुआ है, जैसे कि ये सब आप ट्रिम्स देख सकते हैं, लेकिन वो सब तो मॉडिफिकेशन है और ये सब चीज़ें वहाँ मारुति सुजुकी वाले रिपेयर नहीं करते हैं। ये सब मुझे खुद ही रिपेयर करना होगा। या मेरी डैड कार को बिना थोड़ा और साफ़ कर रहा है। तो फिलहाल मैं ऊपर के कमरे में जा रहा हूँ ये चेक करने के लिए कि फ़िलहाल दरवाज़ा लॉक किया है नहीं। तो मेरी कार वहाँ पर नीचे ही खड़ी है, आप देख सकते हैं। काफ़ी अंधेरा है यहाँ पर। फ़िलहाल सुबह का टाइम मतलब तकरीबन 8:30 AM हुआ है। आप देख सकते हैं। चलिए मैं अभी के लिए थोड़ा वीडियो पोस्ट कर देता हूँ। तो ये मेरे फ्लैट की लिफ्ट है। तो फिलहाल थोड़ा बारिश आ रहा है और ये मेरा डैड भी आ रहा है। आप देख सकते हैं कि पूरा ज़मीन काफ़ी गीला है, बारिश आ ही रहा है, आप देख सकते हैं। 야! 어이!